ये देखो गाइस, वो ये देखो दोस्तों, वाओ यहाँ देखो कितने सारे टॉयज हैं। वो यहाँ तो देखो बहुत सारे खिलौने हैं बच्चों। वाओ वो ये देखो खिलौने वाला, वाओ ये देखो टॉयज वाला। अरे तुम टॉयज बेच रहे हो? हाँ। वाओ ये देखो ये तो छोटा सा दुकानदार है। वाओ कितने सारे टॉयज हैं इसके पास। चलो चलो आज इससे हम टॉयज खरीदते हैं। तो कितने सारे टॉयज हैं, यहाँ बहुत सारे टॉयज हैं बच्चों। चलो चलो ये देखो हमारे ओ ये देखो हमारे पास है कलेक्ट बॉक्स। चलो चलो इनसे टॉयज खरीद खरीद के हम इसमें रखते हैं। वो ये देखो बच्चों, चलो चलो टॉयज वाले, हमें कुछ टॉयज चाहिए, ठीक है? आप ले लो। ठीक है ठीक है। चलो चलो इससे हम क्या लेते हैं। चलो बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर दो पहले, और वीडियो को सारे टॉयज लेने वाले हैं। यहाँ तो बहुत सारे टॉयज हैं। वाओ वेरी नाइस। ये देखो यहाँ देखो, अरे अरे यहाँ पे देखो एलिफेंट है। ओए यहाँ पे देखो कितने कितने खतरनाक सांप है। ओ ये देखो, वाओ। चलो चलो इससे हम टॉयज लेते हैं। हम लेते हैं पहले, क्या लेते हैं पहले? ओए पहले ये लेते हैं बस। वाओ दुनिया तो गिर गए। ये देखो बस कितनी प्यारी बस है। चलो चलो इनसे हम टॉयज खरीदेंगे सब और चलाकर देखेंगे। चलो चलो पहले मैं इसे चलाकर देखता हूँ, ठीक है? ठीक है ठीक है। चलो चलो पहले मैं इसको चलाकर देखता हूँ। ओ ये तो कितनी प्यारी बस है, ये तो बहुत तेज दौड़ती है। चलो चलो मुझे इसको पकड़ना होगा। वाओ ये तो बहुत येलो कलर की कितनी प्यारी बस है बच्चों, बहुत बढ़िया बस है। चलो मैं इसको ले लेता हूँ। चलो चलो ले लिया मैंने इस बस को, अपने कलेक्ट बॉक्स में रख लिया। और मैं यहाँ से क्या लेता हूँ, देखो यहाँ पर देखना होगा मुझे क्या लेना है यहाँ से। ओए ये देखो कितना प्यारा जेसीबी वाला। ये देखो वाओ कितनी प्यारी येलो कलर की जेसीबी है। ओए खिलौने रुपए की है? ये जेसीबी 15 रुपए की है। 15 रुपए में इतनी बढ़िया जेसीबी। वाओ कितनी बढ़िया जेसीबी है ये तो। चलो चलो मैं इसको चला कर देखता हूँ। वाओ ओए ये देखो कितनी बढ़िया जेसीबी। चलो मैं जेसीबी को ले लेता हूँ। चलो मैं इसको अपने कलेक्ट बॉक्स में रखता हूँ। वाओ वेरी नाइस। मैंने अब मैं यहाँ से क्या लेने वाला हूँ। ओए यहाँ देखो, ओ टकलू बेबी ये देखो कितना बढ़िया बेबी बच्चों, बहुत बढ़िया है ये तो, बहुत सुंदर है। आपको पसंद है ना? चलो चलो वीडियो को लाइक कर देना जल्दी। चलो ओए खिलौने वाले, ये बेबी कितने का है? ये 50 का है। ओए 50 रुपए में इतना बढ़िया बेबी, ये देखो कितना सुंदर बेबी है। चलो मैं इसको ले लेता हूँ। वाओ ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा। चलो चलो मैं इसको यहाँ पर रख लिया इसको। वाओ बच्चों यहाँ पर तो और बहुत सारे टॉयज हैं। यहाँ से देखो, ओए ये कौन खड़ा है? ओए ये देखो, वाओ कितनी प्यारी नाक है इसकी। ओए चलो मैं इसको ले लेता हूँ। ओए खिलौने वाले ये कितने का है? ये 30 का है। ओए 30 रुपए में। ओ ये तो क्या है, ये तो जानवर है। ओए क्या है क्या है क्या है? चलो मैं इसको ले लेता हूँ, जो भी है बहुत बढ़िया है, तो बहुत सुंदर। देखो मैंने इसको ले लिया, अपने कलेक्ट बॉक्स में रख लिया। मेरे पास कितने सारे टॉयज हो गए हैं, और मैं इनसे टॉयज लेता हूँ। यहाँ पे देखो मुझे क्या लेना होगा। आपको क्या क्या पसंद है बच्चों, जल्दी बताओ। ये देखो देखो ये है प्यारा सा हेलीकॉप्टर। चलो मैं इस हेलीकॉप्टर को ले लेता हूँ। वाओ ओ देखो देखो, ये कितनी स्पीड से भागता है ये तो बहुत बढ़िया हेलीकॉप्टर है। खिलौने वाले ये हेलीकॉप्टर कितने का है? ये 30 रुपए का है। 30 रुपए में इतना सुंदर हेलीकॉप्टर। वाओ वेरी नाइस, कितना सुंदर हेलीकॉप्टर है। मैं तो इसके अपने कलेक्ट बॉक्स में रख लेता हूँ। वाओ देखो मैंने इसको अपने कलेक्ट बॉक्स में रख लिया। वेरी नाइस गाइस। देखो देखो ओए यहाँ पर देखो, ओ कितना प्यारा रेड कलर का पप्पी, ये तो डॉगी है। ओए डॉगी, ये डॉगी कितने का है खिलौने वाले? ये 40 रुपए का है। ओ 40, ये तो तुम महंगा लगा रहे हो, सही पैसे बताओ इसके, बताओ बताओ। 20 रुपए का। 20 रुपए में दे दो इसको, हाँ ठीक है। कितना बढ़िया डॉगी है। वाह वेरी नाइस, वेरी नाइस। देखो कितना प्यारा डॉगी। चलो मैं इस डॉगी को रख लेता हूँ अपने कलेक्ट बॉक्स में। चलो बच्चों मुझे और यहाँ से क्या लेना है। ओए ओए देखो देखो देखो, ओह ये देखो मुझे तो ये हल्क पसंद आ गया, कितना बढ़िया हल्क है। वाह ओए ये देखो, चलो चलो देखो, ओए ये देखो इसके अंदर तो एनर्जी भी डाउनलोड हो रही है। ये देखो लाइट जलती है। वाह कितना प्यारा हल्क है, वेरी नाइस। चलो मैं इसको देखता हूँ। ओए ये देखो ये बैठ भी जाता है, ओ ये खड़ा भी हो जाएगा। ये देखो कितना बढ़िया हल्क है। क्या है? ये 50 का है। 50 रुपए में इतना मस्त हल्क, ये तो बहुत ही अच्छा है। वेरी नाइस, कितना सुंदर हल्क है। चलो मैं इस हल्क को ले लेता हूँ और अपने कलेक्ट बॉक्स में रख लेता हूँ। वाह कितना बढ़िया हल्क था, वेरी नाइस। ओ ये देखो सीएनजी ऑटो रिक्शा, कितनी प्यारी ऑटो रिक्शा है। चलो ये ऑटो रिक्शा कितनी की है खिलौने वाले? ये 30 की है। 30 रुपए की इतनी बढ़िया ऑटो रिक्शा। चलो पहले मैं इसको चला कर देखूंगा, ठीक है? पैसे मैं आपको बाद में दूंगा। ओ ये देखो ये तो बहुत तेज उड़ती है। वाह कितनी प्यारी ऑटो रिक्शा है खिलौने वाले। चलो मैं इसको ले लेता हूँ, पैसे मैं आपको बाद में दे दूंगा, ठीक है? ठीक है मैंने अपने कलेक्ट बॉक्स में रख लिया। ये देखो गाइस
कितना सारा मेरा कलेक्ट बॉक्स भर चुका है। और यहाँ पर तो इनके पास बहुत सारे टॉयज हैं। आपको भी टॉयज अगर पसंद है और ऐसी वीडियो हमारी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। देखो देखो, हम आपको इतनी प्यारी वीडियो बनाते रहेंगे, बहुत बहुत अच्छी अच्छी, इससे भी प्यारी बनाएंगे। लेकिन अपने चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक कर देना ध्यान से, ये चैनल वाले के लिए।